शेर और छोटी गिलहरी। यह कहानी है एक घने जंगल की, जहाँ एक शक्तिशाली शेर रहता था। वह खुद को जंगल का राजा मानता था और दूसरों को छोटा समझता था। मैं जंगल का राजा हूँ। मेरी ताकत के सामने कोई कुछ नहीं कर सकता। एक छोटी गिलहरी पेड़ पर कूदती हुई आती है। वह खेलते खेलते शेर के सामने गिर जाती है। शेर गुस्से से, तुम इतनी छोटी हो, जंगल में तुम्हारी कोई कीमत नहीं। गिलहरी मुस्कुराकर, राजा जी, कभी कभी छोटा भी बड़े काम कर सकता है। कोलोन शेर जाल में फंस जाता है। शेर एक शिकारी के जाल में फंसा हुआ तड़पता है, जोर जोर से दहाड़ता है। शेर घबराकर, कोई मेरी मदद करो। गिलहरी मदद के लिए आती है। गिलहरी भागते हुए आती है, अपने छोटे छोटे दांतों से जाल काटने लगती है। धीरे धीरे जाल कटता है और शेर आजाद हो जाता है। शेर आश्चर्य से, गिलहरी, तुमने मेरी जान बचा ली। गिलहरी मुस्कराकर, देखा राजा जी, हर कोई किसी न किसी तरह महत्वपूर्ण होता है। शेर और गिलहरी दोस्त बन जाते हैं। शेर गिलहरी को प्यार से देखता है, दोनों जंगल में साथ चलते हैं। उस दिन से शेर ने समझ लिया कि कभी किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए। हर किसी की अपनी खासियत होती है। शिक्षा, हर कोई अपने तरीके से खास होता है। कभी किसी को छोटा मत समझ